जरूरी नहीं कि दुख सिर्फ गलत करने से ही मिले। कभी कभी दुख तब भी मिलता है जब तुम हद से ज्यादा अच्छे बन जाते हो, क्योंकि दुनिया अच्छाई को सम्मान नहीं अक्सर आदत बना लेती है। तुम देते रहते हो, समझते हो लोग समझेंगे, पर लोग बस इस्तेमाल करना सीख जाते हैं। याद रखना, अच्छा बनो, लेकिन इतना नहीं कि खुद को ही खो दो। कभी कभी खुद के लिए भी थोड़ा कठोर होना सबसे बड़ा प्रेम होता है।